जा रहा है चोरी करने, खांसी हो गया। अब क्या करेगा यार, कैसे खांसी है भाई ये? अरे गायब हो रहा है, कहाँ से कहाँ जा रहा है ये? पेड़ के ऊपर जाएगा आ गया। ये कौन सा खांसी है तो ऐसे करते है? चोरी कैसे करेगा? अबे साले उस वाले घर में नहीं, कहाँ से कहाँ जा चोरी रहा करना है, नीचे आ। अबे साले, अरे ये तो पक्का पकड़ जाएगा ये। नीचे नीचे। चोरी करना आया है तो अभी फंसे हो गए। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी देखता हूँ चोरी कैसे करता है। अबे साले चुप, एकदम चुप रहना, ठीक है? चुप रहे, चोरी करने दे यार। खतरा भी नहीं जा रहा है अभी, मालिक आ गया यार। फंसे होने से फायदा हो रहा है। देख रहा है, जल्दी आ मेरे ऊपर बैठ।